हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एडीहब ऑनलाइन क्लासेस। मैं हूं जयंत। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में आपसे हाई कोर्ट एलडीसी के अंदर टाइपिंग का टेस्ट अब आपका कब होगा। जो रिटन एग्जाम में क्लियर हो चुके हैं 5 गुना अभ्यर्थियों को कैटेगरी वाइज जो कि रिटन एग्जाम में क्लियर किया गया है, अब उनका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो टेस्ट कब होगा और क्या करना चाहिए, आपको कितने घंटे की प्रैक्टिस डेली बेसिस पे करनी चाहिए, सारी चीज़ों पे आज हम चर्चा करेंगे। तो मिनिमम आपको दोस्तों 1.5 महीने का टाइम दिया जाएगा, यानी कि आपको कम से कम अब 45 दिन का समय तो दिया ही जाएगा। देखो दोस्तों, बाकी सब चीज़ों को भूल जाओ। अगर आपका रिटन क्लियर हो गया है तो अब आपको जो है प्योरली टाइपिंग पे फोकस करना चाहिए। दोस्तों, मेरा पहले का रिकॉर्डेड वीडियो आप देख सकते हो, जिस पे मैंने कहा था आपसे कि जिसका भी 200 नंबर है वो एक बार सेफ जोन के अंदर है और 200 नंबर वालों को टाइपिंग की प्रैक्टिस स्टार्ट कर देनी चाहिए, टाइपिंग स्टार्ट कर देना चाहिए। लेकिन एक फैक्ट बता दूं, मैं आपके साथ एक जनरल फैक्ट आपको शेयर करना चाहूंगा। जो 5 गुना अभ्यर्थी पास हुए हैं, मोस्ट ऑफ द 90% स्टूडेंट इसमें से ऐसे हैं जिनकी टाइपिंग स्किल्स अच्छी नहीं है। अच्छी नहीं होने का मतलब, मैं आपको केवल जो है ना एक सिचुएशन से अवगत करा रहा हूं, ठीक है, लेकिन आपको अपनी सिचुएशन उससे आगे लेके जानी है। देखो दोस्तों, 90% स्टूडेंट ये मान के चलो कि इसमें से जिनको हिंदी की टाइपिंग में प्रॉब्लम है और इंग्लिश की टाइपिंग जो है बहुत ही कम आती है, ये बात एकदम फैक्ट है। और जिनकी टाइपिंग अच्छी थी, जिनकी टाइपिंग स्किल अच्छी थी, उनका जो है रिटन क्लियर नहीं हुआ है, ये दूसरी बात भी एकदम फैक्ट है। अब आपको क्या करना है वो बात आप ध्यान से सुने। आपको ये करना है कि आप अपनी टाइपिंग को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं इन 45 दिनों के अंदर। देखो फ्रेंड्स, अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसकी इंग्लिश की टाइपिंग स्किल अच्छी है, इंग्लिश में उसके 70 से 75 की स्पीड है, तो अब उसको केवल इंग्लिश को छोड़ते हुए हिंदी में फोकस करना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं कि आप आज ही हिंदी स्टार्ट कर रहे हो तो बहुत ही डिफिकल्ट है। आपको अगर हिंदी टाइपिंग आती है और आप स्पीड इंप्रूव करना चाहते हो तो आपको डेली 6 से 8 घंटे टाइपिंग पर देना होगा। बहुत ज़्यादा टाइम मैं आपको बोल रहा हूं, लेकिन इस 6 से 8 घंटे जब आप टाइपिंग पे दोगे तभी आपका सिलेक्शन होगा, वरना जो आपको टाइपिंग में से निकाल दिया जाएगा और आपका जो ये रिटन क्लियर हुआ है उसका कोई फायदा नहीं होने वाला। इसलिए आपको बेसिकली टाइपिंग पे अब 6 से 8 घंटे का फोकस करना ही पड़ेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आपको कोचिंग ज्वाइन करनी पड़ेगी, एक अच्छी कोचिंग, वो ही आपको जो है ये सब चीज़ें सिखा सकता है। अगर आप सोच लो कि मैं घर पे प्रैक्टिस करूँगा तो ये 6 से 8 घंटे आप डेली नहीं कर पाओगे। आप 5 दिन तो कर लोगे, लेकिन उसके बाद 6ठे दिन आप 1 घंटे पे आ जाओगे। घर पे जो भी प्रैक्टिस करने की बात सोच रहा है, समझ रहा है या करना चाह रहा है, वो 6 से 8 घंटे कभी भी प्रैक्टिस नहीं कर सकता। इसके लिए आपको कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन ही करना पड़ेगा और आपका टारगेट ये होना चाहिए कि मेरे को 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लेकर आने हैं, तभी आपके सिलेक्शन इसमें हो सकता है।
तो ये तो थी मेरी पूरी टाइपिंग के बारे में आपको समझा दिया है। आपका टाइपिंग टेस्ट में कम से कम आपको 45 दिन का समय मिलेगा। इसमें आपको तैयारी करनी है 6 से 8 घंटे की फुल तैयारी, फुल प्रैक्टिस। अपना टारगेट एक ही होना चाहिए आपका कि मुझे एनी हाउ इस LDC के एग्जाम को क्रैक करना है। ठीक है, तो ये सोचते हुए काम करोगे तभी आप जो है ये एग्जाम क्रैक कर पाओगे। इंग्लिश टाइपिंग बहुत बच्चों की अच्छी होगी, लेकिन हिंदी पे ही आपको फोकस करना है और हिंदी टाइपिंग में स्पीड इंप्रूव करनी है, तभी आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ेंगे और आप दूसरों बच्चों से आगे जा सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, आगे कोई भी अपडेट आएगा तो इसी चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। थैंक यू, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।